इसको बुखार हो गया था ना। क्योंकि उसको फीवर है ना, उसको हम टॉयज दिखाएंगे, वो खुश हो जाएगा। टॉयज ले आए हैं रेहान के लिए, अभी तो वो सो रहा है, तो वो उठ जाएगा, मैं उसको दिखा दूंगी। तो फ्रेंड्स, पापा जा रहे हैं, बाय करो, बाय बाय। पापा तो चले चुके, अब जाते हैं मम्मा के पास। मम्मा उठ गए, टाइम देख लो, और आप अभी तक सोए। क्या करो, उसने सोने नहीं दिया पूरी रात। इसको बुखार हो गया था ना, रात तक सोया नहीं, पापा भी नहीं सोए, अभी तो पापा ऑफिस गए हैं। हमने इसको रात को न्यूबलाइज दिया था, अभी तक सोए, रात भर नहीं सोया था। सोने दो उसको थोड़ी देर ना। ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। एक्चुअली रेहान को फीवर है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है। मैं भी अभी उठी हूँ उसके साथ ही, पूरी रात उसने सोने नहीं दिया। रेहान, आप ठीक हो? नहीं मम्मा, आज मैं ठीक नहीं हूँ। क्या हो गया आपको मेरे बच्चा? फीवर। सच्ची? मम्मा कोल्ड भी बहुत हो रहा है। पता है मुझे, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं। हाँ जी। अब मैं जा रही हूँ भाभी का नहाने, आप इसका ध्यान रखना थोड़ी देर, ठीक है? जब मम्मा नहाने गई हैं, आज रेहान को फीवर हो गया है, तो थैंक गॉड आज मेरी छुट्टी है, मेरे स्कूल से मुझे स्टडी लीव मिली, मैं रेहान को संभाल सकती हूँ आज। हाँ जी रेहान, रेहान इसको प्यास लगी थी, तो मैंने इसको भी पानी पिलाया थोड़ा सा, बेचारे का गला सूख जाता है ना। आपको प्यास लगी थी, पानी पिया आपने अभी? उसके आग में चली गई मम्मी। कोई बात नहीं, उसकी नाक खुल जाएगी ना थोड़ी सी। बच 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 बच, थोड़ा चौर, थोड़ा चौर, बच बच बच। जो उसका हैंकी लेके फटाफट, भाभी का हैंकी लेके उसका। बच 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 बच। मम्मा इसकी स्पंजिंग कर रही है। एक्चुअली इसको फीवर है और इसको थोड़ा सा कोल्ड भी है, तो मैं इसको आज नहलाना अवॉइड कर रही हूँ थोड़ा सा। बस बस, हो गया हो गया। तो हम इसकी थोड़ी सी स्पंजिंग करके इसको कपड़े पे नहा देंगे। रेहान, आपने नाई नहीं कर ली? कपड़े पहन लिए आपने अच्छे अच्छे? देखो दादू आपके लिए अनार छिल रहे हैं, आपके लिए हम आपको अनार का जूस देंगे, ठीक है? हाँ, हेलो कर दो सबको, हेलो कर दो, हेलो। और इस बीच भाविका का एग्ज़ाम भी है कल, तो मैं उसे भी थोड़ा सा उसको भी प्रिपरेशन करवानी पड़ेगी। भाविका निकालो, कौन सा एग्ज़ाम है आपका कल? इसको मैं कब से कह रही हूँ नहा लो नहा लो, उसको इतना टाइम नहीं है नहाने का, है ना? जल्दी निकाल इंग्लिश की। तो चलो भाविका बोलो, आंसर बताओ फटाफट, ठीक है? आपकी दीदी ट्यूशन गई है, अभी दीदी ट्यूशन से आएगी ना, तो आपके लिए बहुत सारे टॉयज़ लेके आएगी। दीदी ने बोला था कि आपके लिए मैं टॉयज़ लेके आऊँगी। मेरे रेहान की तबीयत ठीक नहीं है ना आज, आप चौकी उठे हो ना अभी। जी खानी? सच्ची भूख लगी है आपको? अभी मैं आपके लिए पतली पतली खिच्ची बनाती हूँ, ठीक है? खिची खा लिया आपने? हाँ। ओ खांची हो ली है, खांची। हाँ, जुकाम बोला है, जुकाम बोला है। हाँ, क्या पढ़ाई करी ट्यूशन में? इंग्लिश। कर ली अच्छे से तैयारी? ठीक है। ठीक है गुंडा। गुंडा ठीक है मारा। खिचड़ी खाई? खिचड़ी खाई है इसने। माना इसको दवाई पिला रही है क्योंकि इसको फीवर है। बहुत गंदी दवाई है ना? बहुत गंदी दवाई है। मम्मा अब इसको न्यूबलाइज करेंगी, ये है न्यूबलाइज की मशीन। अब मम्मा इसको सुबह से 3 बार कर चुके हैं, 3 बार अभी लास्ट वाला है। मम्मा रो रहा मत करो। कोई बेटा, करना जरूरी है ना।
फ्रेंड्स, इसको ना डॉक्टर ने बोला है कि दिन में ना कम से कम 4 बार न्यूबलाइज करना है। तो मैं सुबह से 2 बार तो उसको कर चुकी हूँ, तीसरी बार ये करवा रही हूँ उसको, और चौथी बार एक बार सोने से पहले इसको दूंगी मैं। जा रहे रेहान के लिए टॉयज लेने, क्योंकि उसको फीवर है ना, उसको हम टॉयज दिखाएंगे, वो खुश हो जाएगा। तब हम रेहान के लिए टॉयज लेकर आ गए, मैं देखती हूँ बहुत खुश हो जाएंगे। मैं आपको घर जाके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, अब हम टॉयज ले आए हैं रेहान के लिए। अभी तो वो सो रहा है, तो इसलिए मैं आपको दिखा देती हूँ इसमें चला के इसको। तो जब वो उठ जाएगा मैं उसको दिखा दूंगी, फिर उसका एक्सप्रेशन देखेंगे कैसे करता है वो। हम इसके लिए एक मंकी लाए थे। ये ना इसके पीछे की है, अगर आप इसको करोगे ना चलेगा ऐसे। पानी में स्विम करता है ना, जब वो नहाएगा ना तो उसके बॉटम में डाल। सारे भी ऐसे ही हैं पर्पल कलर के। अब ये मेरा फेवरेट बेबी है, और ये तो सबसे ज्यादा। और ये वाला जो टॉय है ना, ये मेरा सबसे ज्यादा फेवरेट है, ये वाला। क्योंकि ना अगर हम इसके यहाँ पर पानी डालेंगे ना चलेगा, और यहाँ पर ऐसे स्मोक भी करेगा। पहले मैं आपको एक बेबी दिखाती हूँ। अब मैं आपको ये दिखाती हूँ, पानी लेके आओ जल्दी। जब वो उठेगा ना उसको हम दिखाएंगे ये, ठीक है? बाय। मम्मी रेहान उठ गए, जल्दी से उसके लिए टॉय हम ला। ले फटाफट। दीदी आपके लिए पता है क्या लाई है? क्या लाई है आपके लिए, बताओ। हाँ देखो, रेहान को 1 बाय 1 सारे उसके टॉयज दिखाओ। सबसे बड़ा सारे उसके टॉयज दिखाओ। लाते मार रहा है। कैसा देख मेरी गंजी। चलो ये हो गया जी। अब इसको दिखा दी बेबी, मोटा मोटा ला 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 बेबी। तोड़ दिया। कहाँ तोड़ा? नहीं तोड़ा नहीं है अभी, दे दे उसको। बस ये हो गया दूसरा। चलो जी, अब सबसे बड़ा। जल्दी दे उसको, उससे वेट नहीं हो रहा। दीदी क्या लाई आपके लिए? नीचे चलेगी ये। कोई बात नहीं, अभी ऐसी दे दे उसको। नीचे चला। कैसी लगी आपको ट्रेन? नीचे चलाओ ना, 1 मिनट। इसको ना कैरम बोर्ड खेलना नहीं है, इसमें इसको रखो ना, फिर वो टॉयज इधर उधर नहीं जाएगा ना। हाँ रेहान कैसे देख रहा है? चलो थोड़ा सा तो खुश हुआ मेरा रेहान, है ना? थोड़ा सा तो खुश हुआ, है ना? उसको ट्रेन धक्का मार रही है ना, इसलिए वो मम्मा मम्मा बोल रहे। मजा आया आपको? अच्छा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। भाविका के गिफ्ट कि रेहान को बहुत ज्यादा पसंद आए, और वो बहुत ज्यादा खुश भी है, देखिए। और इसी बहाने भाविका को भी खेलने मिल गया, है ना? वाह, चलो बाय कर दो, बाय करो, बाय। इसका निप्पल देखो, बाय इसका निप्पल देखो। बाय बाय कर कैसे दो, चूज रहा है। बाय करो।